हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताऊंगा नोटिफिकेशन टोन को कैसे सेट कर सकते हैं अपने सैमसंग के स्मार्टफ़ोन में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेटिंग्स पे आना है। सेटिंग्स पे आने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन, देन यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन साउंड देखने को मिलेगा। जैसे आपको कोई भी साउंड सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर बहुत सारी डिफ़ॉल्ट साउंड्स हैं। इस तरीके से आप इसे इनेबल कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।